जय श्री राम दोस्तों, अपने फार्म पर हम पहुंच चुके हैं। देखिए, हमने सभी जानवरों को चारा लगा दिया। हमने पहले इनको सूखा चारा डाला था, उसमें हमने दाना राशन डाल दिया था। उसके बाद हमने फाइनली दोस्तों हम लोग चारा काटने पहुंच चुके हैं। देखते हैं अपना खेत चारा काटने वाला। दोस्तों फाइनली हमने चारा काट लिया है। अब इसको बांध के फार्म पे ले जाएंगे। 150 मीटर में हमारा पीछे फार्म है। यहाँ हमारे चारे के लिए आराम है, इसलिए हम यहाँ पर चारा ही बोते हैं। अगर डेयरी फार्म इतना आसान होता तो सभी लोग करते, अगर इतना कठिन भी होता तो कोई ना करता। ये दोस्तों मन लगाकर काम करिए, एक दिन सफलता मिलेगी दोस्तों।